ये है कुछ सच्ची कहानियाँ। पाकिस्तान में कई बार लोग ट्रेन के अंदर ही गैस स्टोव लेकर जाते हैं ताकि अंदर ही खाना बना सके। और 2019 में 2 स्टोव में धमाका हो गया और 71 पैसेंजर्स की जान चली गई। आसाम में एक बच्चे को एक तेंदुआ उठाकर ले गया। सबको लगा वो बचा नहीं होगा, पर 3 साल बाद कुछ शिकारियों को वो बच्चा दिखा। उन्होंने उसे उसके मम्मी पापा के पास छोड़ दिया और वो तेज आवाज सुनते ही डर जाता था, तो वो उसे बांध के रखते थे। उसकी सूंघने की शक्ति बहुत जबरदस्त थी, जिससे वो मुर्गियों का शिकार करता था। कई बार वो लोगों को काटने की कोशिश भी करता था। और फिर उसकी शादी हो गई, पर फिर भी उसने मुर्गियों का शिकार करना बंद नहीं किया। ऑस्ट्रेलिया में एक आदमी ने ज्यादा ही पी ली और उसके दोस्त ने उसे एक छिपकली निगलने को कहा और वो तुरंत खा गया। सब उसकी तारीफ करने लगे, पर 2 दिन बाद ही उसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई और 10 दिन बाद वो ऊपर पहुंच गया।